औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको माहौडेंट झील के बारे में बताएंगे। ये बहरीन से कलाम कोई यहाँ से बहरीन से 40 किलोमीटर के फासले पर है और कलाम से ये कोई 25 से 30 किलोमीटर के फासले पर है। माहौडेंट झील बहुत ही खूबसूरत है। ये अपर आशू जो वैली है उसमें है। रास्ते में आशू पार्क और बाग और शिफा चश्मा उस पर ये झील आती है। यहाँ पे बहुत अच्छा नज़ारा है। ये वादी जो है बहुत ही बादलों में और बर्फ़ में ढकी हुई के दरमियान में ये झील पाई जाती है और इंतहाई खूबसूरत है।